खाना खाने के बाद आपको डकारे आती है, खाना अच्छे से डाइजेस्ट नहीं होता, ऐसा आपको फील हो रहा है, अफारा जैसा आ जाता है, तो आपको एक आसन और एक प्राणायाम करना चाहिए डेली, खाने के बाद करना है। तो आप वज्रासन में बैठ जाएंगे। जिनको बैठा नहीं जाता, पैरों में दर्द होता है, यहाँ पे आप पिल्लो रख सकते हैं पैरों के नीचे। उसके बाद आपको जो प्राणायाम करना है, जो क्रिया करनी है, उसका नाम है सूर्य भेदी प्राणायाम। वो कैसे की जाती है? देखिए, आप अपना लेफ्ट नोस्ट्रिल बंद करेंगे, इस तरीके से आपने बंद कर लिया। अब दाएं से सांस भरेंगे राइट से, और लेफ्ट से छोड़ देंगे। फिर से आपको ऐसे ही करना है, राइट से सांसों को भरे और लेफ्ट से छोड़ दे। ये क्रिया आपको कितनी बार करनी? कम से कम 10 से 20 बार, वज्रासन में बैठे हुए ही।